Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. During the last two lectures, we discussed how to explore the convergence or divergence for series with signs both positive as well as negative. If there is a series in which the sign of the term change alternately, we call such a series alternating series. But there can be series that have sometimes positive, first four, five, then three, four, negative. So we considered both those cases, the first case of alternating series. The behavior of an alternating series was explored on the basis of this theorem that an alternating series of type 1 or type 2, that means periterm positive A or periterm negative A, and then positive negative terms appear alternately. So an alternating series of type 1 and 2 converge if these two conditions are satisfied. First condition says that leave out the sign, the size of the term keeps on decreasing, and the limit of the general term formula as n approaches infinity is zero, then under these conditions, an alternating series of any of these types converge. We also considered the proof of this, discussed the proof. Then we went on to study situations where there can be not alternately changing signs, but some terms are positive, then few terms are negative, blah, blah. And we define terms before introducing such series. The term of converges absolutely or diverges absolutely. And I said that this term absolutely doesn't mean as it means in the sentence, what an absolutely beautiful flower. It means the series terms are taken in mod and absolute value. So a series, infinite series, is absolutely convergent if the corresponding series of absolute terms of convergence. And if the absolute term series diverges, we say that it is absolutely divergent. But these two terms are not sufficient to arrive at any real test that can be used for testing a series for convergence or divergence. So this theorem says that if the absolute term ki series convergent hai, so corresponding series itself will be convergent. If you can say that this is this theorem means that if a series is absolutely convergent, then the series itself should be convergent. We proved this, and this was a simpler proof, and we considered some examples. And later on, we considered different ways of exploring convergence and divergence. Now, we consider one more term before going to exercise 9.6. A series convergent hai, or absolute terms ki series divergent hai. Any original series, bagair absolute terms ke, is convergent. But the series made out of absolute terms is divergent. In this case, we say that the series converge conditionally. So conditional convergence. We must remember this thing, that series convergent hai, kisi tarah se hume pata chal gaya convergent hai. And then we explore the behavior of the corresponding series of absolute terms, and that is obtained to be divergent, then we say that this is conditional convergence.
Then I shared this page of the book, which is almost a review of all tests for convergence that we have gone through this article, starting with divergence tests. That was the first test we studied. We have a series. But the initial series hai, ye sab positive term series hai, isme plus minus nahi hai. So we consider an infinite series of positive terms. If the general formula taken, Levet-Kierpel's infinity is not zero. General term approaches some number, not zero. Then the series is divergent. This is called the divergence test. Against this, if the limit of the general term is found to be zero, then we cannot decide whether the series is convergent or not. The second and one of the fundamental tests for convergence, we have positive term series. If we select the function, converting the formula of the term of the series into a function, this function is decreasing over the interval. In general, it is written as a to infinity, but it is 1 to infinity mostly. So in this case mein ye integral jo hai function ka a ho ya 1 ho up to infinity is an improper integral. So if this improper integral is convergent, then the series जिसके जनरल टर्म के फॉर्मूले से फंक्शन बनाया है वो सीरीज कन्वर्जेंट। अगर ये इंप्रॉपर इंटीग्रल इज डाइवर्जेंट देन द सीरीज इज डाइवर्जेंट। एंड इट इज नोटेड हियर दैट दिस टेस्ट ओनली अप्लाइज टू सीरीज दैट हैव पॉजिटिव टर्म एंड यूज दिस टेस्ट ओनली व्हेन द फंक्शन दैट यू आर डीलिंग विद इज ईजी टू इंटीग्रेट। समटाइम्स the function is not easy to integrate, so in that case don't waste your time applying this. Then comparison test, where we compare the behavior of two series. One is a series that you are testing and one is a series that you know about the behavior of one. So AK and BK are two series with non-negative terms सच दैट के ए की टर्म्स जो हैं वो बी की टर्म से छोटी हैं थ्रू आउट। नाउ इफ समेशन बी के इज कन्वर्जेंट, चूंकि ए की टर्म बी की कॉरेस्पॉन्डिंग टर्म्स से हमेशा छोटी रहती हैं, समेशन बी के अगर कन्वर्जेंट है तो समेशन ए के भी कन्वर्जेंट होगा। कभी हमने प्रूफ डिस्कस किया था। लेकिन अगर सीरीज ए के इज डाइवर्जेंट, if the series AK is divergent, तो चूंकि B की terms A की corresponding terms हमेशा बड़ी हैं, तो in case of summation AK being divergent, summation BK will be divergent. Again, this test apply only for series that are non-negative. Try this test as a last resort. यानी अगर general एक set of problems है so this comparison test is not our first choice. Lekin integral test se humne ek aur test deduce kiya tha jisko isme unhone list nahi kiya hua, p test. Yani agar aapke paas series hai 1 upon n raised to power p, n goes to from 1 to infinity and the corresponding improper integral is dx upon x raised to power p. Now it is convergent in what case? When p is less than 1, and divergent in what case? P is greater than 1. So Cauchy integral test in general is used when in function involved is easily integrable
हमने कॉची इंटीग्रल टेस्ट के जरिए ही ये जो मैंने मार्जिन में लिखा है पी टेस्ट किए प्रूव किया था, और पी टेस्ट को हम जब हम कंपैरिजन टेस्ट कर रहे थे तो हम कह रहे थे कि अगर हमें एक सीरीज से का बिहेवियर मालूम करना है तो हम किस तरह जो इंडेक्स की पावर्स हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में उनके जरिए गेस करेंगे कि ये गिवन सीरीज कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है, उसी के हिसाब से हम एक कन्वर्जेंट या डाइवर्जेंट सीरीज सेलेक्ट करेंगे और कंपेयर करेंगे। कंपैरिजन टेस्ट की एक और शक्ल जो है वो लिमिट कंपैरिजन टेस्ट है, कि अगर आपके पास दो सीरीज हैं और दोनों सीरीज के जो जनरल टर्म के फॉर्मूले हैं उनकी रेशियो दी आपने और लिमिट लगाई कि अप्रोचेज इंफिनिटी, इफ दैट रेशियो अप्रोचेज सम पॉजिटिव नंबर दैट इज ग्रेटर देन जीरो बट लेस देन इंफिनिटी, अगर ए के कन्वर्ज करती है तो बी के भी कन्वर्ज करेगी, इफ ए के इज डाइवर्जेंट बी के इज डाइवर्जेंट, वाइस वर्सा इफ बी के इज कन्वर्जेंट ए के विल बी कन्वर्जेंट। तो अगर दो सीरीज ऐसी हैं कि जिनके जनरल टर्म की रेशियो की लिमिट जो है वो पॉजिटिव रियल नंबर फाइनाइट रियल नंबर है तो दोनों सीरीज का बिहेवियर सेम है। दिस इज इजियर टू अप्लाई देन द कंपैरिजन टेस्ट, बट स्टिल इट रिक्वायर्स सम स्किल टू चूज कि भाई अगर मैंने देख साबित करना है कि समीशन ए के कन्वर्जेंट है तो मुझे यहाँ पे एक कन्वर्जेंट सीरीज सेलेक्ट करनी है, और अक्सर बेहतर वो सिलेक्शन करने के लिए हम पी टेस्ट का एस यानी इस्तेमाल करते हैं। रेशियो टेस्ट परहैप्स इज वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर एंड वन ऑफ द मोस्ट यूज्ड टेस्ट फॉर एक्सप्लोरिंग द बिहेवियर ऑफ अ सीरीज वेदर इट इज कन्वर्जेंट और नॉट, अनलेस इट फेल्स एंड इट सेज दैट यू टेक द रेशियो ऑफ टू कंसेक्यूटिव टर्म्स ऑफ द सीक्वेंस सीरीज गिवन and apply limit ki approaches infinity, whatever the limit comes out, if that is less than 1 the series is convergent, if this limit comes out to be greater than 1 or infinity then the series is divergent, but if this limit comes out to be 1 then the test does not give you any conclusion, so you have to look for some other test. So try this test when UK involves factorials particularly or kth powers, that means index ki power bhi index hai. root test ki bhi yahi surat hal hai. Try this test when UK involves kth power. Sorry, my connection was lost. So I was talking about root test के किसी सीरीज को अगर हमारे पास उस सीरीज में जनरल टर्म के साथ पावर k लगी हुई तो हम उस जनरल टर्म की पावर 1/k लेंगे, उस पर लिमिट लगाएंगे, एंड इफ दैट लिमिट सेटिस्फाइज ऑल दीज कंडीशन वी हैव ऑल दीज रिजल्ट, इफ दिस लिमिट कम्स आउट टू बी लेस देन 1 द सीरीज इज कन्वर्जेंट, ग्रेटर देन 1 सीरीज इज डाइवर्जेंट, and if the limit comes out to be 1 the test fails, and the latest of the test we considered were alternating series tests that I just revised before this page, and the ratio test for absolute convergence is वैसे तो हमने बीच में एक टेस्ट वो भी किया था जिसमें हमने लिखा था कि इफ समेशन मॉड यू के इज कन्वर्जेंट दिस मीन्स द सीरीज गिवन इज कन्वर्जेंट, मगर जाहिर है कि ये कन्वर्जेंस एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस जो है ये इस्टेब्लिश करने के लिए मुझे एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस के लिए मोस्टली रेशियो टेस्ट जो है हमारे लिए काम आता है। इसके अलावा बाकी सारे टेस्ट भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, वेयर एवर देयर इज अ सीरीज वी मेक द एब्सोल्यूट टर्म सीरीज एंड इनमें से कोई भी टेस्ट इस्तेमाल किया जा सकता है। देन वी गो टू एक्सरसाइज 4.6।
summary of the article 9.6 जिसमें सारी चीज़ें मैं ये समरी पहले कर चुका हूँ. सो वी कंसीडर सम ऑफ द एग्जांपल ऑफ फ्रॉम एक्सरसाइज 9.6 शो दैट द सीरीज कन्वर्जेस बाय कंफर्मिंग दैट इट सेटिस्फाइज द हाइपोथेसिस ऑफ अल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट. अल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट का हाइपोथेसिस ये कहता है कि सर पहले तो आपने ये देखना है कि सीरीज डिक्रीजिंग है कि नहीं है. सीरीज की टर्म्स जो हैं दे आर गोइंग डाउन एंड डाउन. सो हमने जो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के टेस्ट हैं हमने मुख्तलिफ इस्तेमाल किए हैं. फॉर एग्जांपल यू के प्लस वन इज ग्रेटर देन यू के देन द सीरीज इज इंक्रीजिंग. यू के प्लस वन is less than UK, the series is decreasing. This is what we have to use to establish convergence of alternating series. We also used UK plus 1 minus UK is less than 0, decreasing. We also used UK plus 1 upon UK is less than 1, decreasing. And we also used derivative of the general term if that comes out to be negative series is degree. So hum kai mukhtalif tareeqe istemal kar sakte hain ye check karne ke liye ki given series jo hai inki terms har aane wali term jo hai wo pichli term jo hai usse छोटी है या बड़ी है. छोटी है तो डिक्रीजिंग, बड़ी है तो इंक्रीजिंग. सो यू के प्लस वन अपॉन यू के वाली मैंने यहाँ पे इस्तेमाल की है. एंड आई थिंक यू पीपल शुड बी फेमिलियर विद दिस बाय नाउ. अगर यू के इज के अपॉन थ्री प्लस थ्री पावर के देन नेक्स्ट टर्म इज के की जगह के प्लस वन इज की जगह के प्लस वन दिस बिकम्स थ्री रेस्ट टू पावर के प्लस वन इज थ्री इंटू थ्री का पावर के. So UK plus 1 upon UK becomes what? UK plus 1 ko isse divide karo ya iske reciprocal se multiply karo. And then some few things are cancelled and we put K plus 1 upon K in a form where limit can be evaluated easily. And this limit of course goes to what? This goes to 1 by 3 which is less than 1. And less than 1 hone ki wajah se this is decreasing. The general term k upon 3 power k, it is infinity by infinity form. So in determinate form, you use D'Alembert rule. K ka derivative with respect to k is 1. 3 power k ka derivative, 3 power k into ln 3. As k goes to infinity, 3 raised power infinity goes, 3 raised power infinity is infinity. So 1 upon infinity and the limit is 0, which is the requirement of alternating series test. So decreasing and limit zero, thus alternating series test implies that this given series is in its convergent. Next few questions, and you have to determine whether the alternating series converges, and you have to justify your answer. I discussed this question number 4, I think, last time, in which we saw that the general term behavior, increasing or decreasing, हमने the derivative के जरिए नहीं. So a k is this. इसका जब हम u k or whatever you call it. जनरल टर्म का फॉर्मूला ये है, उसका डेरिवेटिव लिया, उसको सिंप्लीफाई किया और फिर हम उस नतीजे पे पहुंचे के के स्टार्ट्स विद वन. सो वन प्लस टू माइनस वन इज पॉजिटिव. टू प्लस टू रूट टू माइनस वन इज पॉजिटिव. सो दिस इज पॉजिटिव थ्रू आउट. देन द डेरिवेटिव इज थ्रू आउट पॉजिटिव. दैट मीन्स द टर्म्स ऑफ द गिवन अल्टरनेटिंग सीरीज आर इंक्रीजिंग. इसका मतलब ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट इस्तेमाल नहीं किया जा सकता
हम ये भी कह सकते हैं कि अगर सीरीज कन्वर्जेंट होती है तो कंडीशन पूरी होती है। रफली आई हैव सेड हियर कि नहीं, ये कन्वर्जेंट नहीं है। ये कनेक्शन को कुछ गर्मी लग रही है ज्यादा क्या? I lost it second time within 5 minutes. So we saw that this alternating series general term is not decreasing, it is increasing. So AST fails. So we went directly to the first test, the divergence test. The general term considered ki uska absolute value liya, uska absolute value leke uski limit nikali, and we found that the limit comes out to be infinity, which is not zero. Or divergence test kehta hai ki general term ki limit as index goes to infinity is not zero, then the series is divergent. Kyunki maine absolute terms pe lagaya to divergent absolute. We can further explore this question. Kyunki numerator ki power 1 hai, denominator ki power half hai, तो ओवरऑल डिनोमिनेटर की पावर हाफ है। इसका मतलब है पी टेस्ट कहता है कि पी वैल्यू 1/2 विच इज लेस देन 1, सो दिस हैज टू बी डाइवर्जेंट। तो हमने एक डाइवर्जेंट सीरीज से लिमिट कंपैरिजन टेस्ट लगाया और इससे भी यही हासिल हुआ कि एब्सोल्युटली डाइवर्जेंट। ओके जी, looking at question number 6, ln k upon k, so its absolute value is this, and here integration is easy to perform, so ln x upon x. acha sorry, abhi to main iska alternating series test dekh raha hu. function liya, uska derivative liya, derivative aaya 1 minus ln x. ln 1 will be less than 1, ln 2 will be less than 1, but ln 3 will be greater than 1, that means this number becomes negative when x becomes greater than 3. Kyunki denominator to positive hai kyunki square hai, lihaza hame pata chala ke function jo hai wo decreasing hai, iska matlab absolute terms series jo hai wo decreasing hai. Decreasing hone ke baad main alternating series test lagane ke liye limit ki approaches infinity ln k upon k इस्तेमाल कर सकता हूँ, और चूँकि इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी है, सो यूज ऑफ लोपिताल रूल, एंड दैट मीन्स 1/k गोज़ टू 0. सो वी सी दैट द ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट जो है उसमें डिक्रीजिंग भी आ रहा है और जीरो भी आ रहा है, तो उसके हिसाब से ये कन्वर्जेंट है, लेकिन एब्सोल्यूट टर्म्स अगर कंसिडर करें तो फिर ये डाइवर्जेंट. So it should be what? Alternating series की वजह से ये convergent है. क्यों convergent है? कि decreasing है और general term की limit zero है. So ये असल में miss कर गया, convergent due to AST. लेकिन absolute terms की series यहाँ भी हमने integral test लगा के देखा, divergent type. So it should be conditionally convergent. From question number 7 to 12, humse kaha gaya ki ratio test for absolute convergence istemal kare to determine whether the given series converge or diverge. So I consider question number 8 correctly. Absolute हमसे कहा ही गया एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट कन्वर्जन, तो हम एब्सोल्यूट टर्म लेते हैं, सो साइन उड़ा के 2^k / k^2. आपको याद होगा कि जो रिवीजन पेज था किताब का, उसने कहा था कि जहाँ फैक्टोरियल इस्तेमाल इन्वॉल्व हो या के द रनिंग इंडेक्स इज इन द पावर, आप रेशियो टेस्ट इस्तेमाल करें. तो के टर्म इज दिस, नेक्स्ट टर्म इज दिस 2^k + 1, 2 × 2^k. के फैक्टोरियल में के की जगह के प्लस वन रखा तो के प्लस वन फैक्टोरियल बन गया, जिसमें से के प्लस वन को अलग किया, के फैक्टोरियल को अलग किया,
इसकी और इस दोनों की रेशियो लेंगे, दिस डिवाइडेड बाय दिस, टू पावर के कैंसिल होगा, के फैक्टोरियल कैंसिल होगा, जो बचेगा वो टू अपॉन के प्लस वन बचेगा एंड दैट गोज टू जीरो, दैट मीन्स लेस देन वन. तो रेशियो टेस्ट में लिमिट लेस देन वन आ गई तो कन्वर्जेंट, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट. एंड दीज आर ऑल सिंपल क्वेश्चंस. एंड आई होप मैंने जो वन लाइन सॉल्यूशंस लिखे हैं यू कैन अंडरस्टैंड दैट इजीली. नाउ फ्रॉम 13 टू 28 क्लासिफाई ईच सीरीज एज एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट, कंडीशनल कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट. 13th समेशन माइनस वन पावर के प्लस वन अपॉन थ्री के, सो लीविंग आउट द साइन द जनरल टर्म इज वन अपॉन थ्री के, द नेक्स्ट टर्म विल बी वन अपॉन थ्री के प्लस वन, सो नेक्स्ट टर्म डिवाइडेड बाई द प्रीवियस टर्म, द रिजल्ट कम्स आउट टू बी दिस. थ्री कॉमन जाएगा कैंसिल हो जाएगा, के कॉमन जाएगा तो वन प्लस अपॉन वन प्लस वन अपॉन के एंड दिस लिमिट इज वन, लेस देन वन कैसे होगी, लिमिट इज नॉट वन. दिस इज नॉट द करेक्ट. Yes, we can see that 3k plus 3 is greater than 3k. So what about 1 upon 3k plus 3? That should be less than 1 upon 3k. And that means ak plus 1, yani next term, is less than the previous one. This conclusion was wrong. So this says that it is decreasing and the general term is zero. So conversion by EST. Aaj ke baat kar raha tha main saab ne maine ye pura kaam galat kiya hua. So it's decreasing nature. It is established not by the ratio but by the general term comparison. सो डिक्रीजिंग होने के अलावा जनरल टर्म की लिमिट जीरो आ रही है तो ए एस टी से कन्वर्जेंस हो गया, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस आया. अच्छा सर नहीं, ये ए एस टी से कन्वर्जेंस आया यानी सीरीज कन्वर्जेंट है. लेट अस नाउ फॉरगेट अबाउट द साइन एंड लुक एट द एब्सोल्यूट सीरीज. Now this is easy to handle with the help of integral test, and we see that iska integral ln x aata hai aur is tarah ke integral ye diverge karta hai, lihaza absolute terms ki series jo hai wo divergent hai. So originally the series was convergent established through arithmetic series test, lekin absolute terms ki series jab consider ki gayi to wo divergent aa gayi and this is conditionally convergent. Fourteenth question. One upon k raised to power 4/3. AST लगाया और comparison test के जरिए लगाया, यानी comparing the kth term and the next term. So इन दोनों के comparison से पता चला कि decreasing है, because k plus 1 is greater than k. दोनों की पावर सेम ली, इट इज स्टिल ग्रेटर देन दिस, और जब मैंने रेसिप्रोकल लिया तो इट बिकम्स लेस. सो न्यू टर्म इज लेस देन द प्रीवियस टर्म, सो डिक्रीजिंग एंड द लिमिट ऑफ द जनरल टर्म इज जीरो, सो बाय एएसटी दिस सीरीज इज कन्वर्जिंग, यानी ऑल्टरनेटिव सीरीज टेस्ट के हिसाब से दिस इज कन्वर्जिंग. एब्सोल्यूट एंड
दिस इज कन्वर्जेंट बाई पी टेस्ट, क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर में रनिंग इंडेक्स की पावर ग्रेटर देन वन है. सो द गिवन सीरीज इज कन्वर्जेंट एब्सोल्यूटली. अल्टरनेटिंग टेस्ट से भी कन्वर्जेंट आई और एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस से भी कन्वर्जेंस आई. 15th आप देख लीजिएगा खुद. लेट मी कंसिडर 17th आप देख लीजिएगा. आई कंसिडर 16th. In some way previously, I have discussed about cos k, but here cos k pi is involved. 16 is very simple. K factorial ratio of k plus 1 term and the kth term. So 1 upon k plus 1 factorial divided by 1 upon k factorial gives you this. Now this is less than 1. So the ratio is less than 1 for all k. K is equal to 1, 1 by 2. K is equal to 2, 1 by 3, and so on. And the limit of the general term 1 upon k factorial, as k approaches infinity, k factorial goes to infinity. So this limit is 0 and convergent due to AST. अच्छा साहब, जब कन्वर्जेंस ए एस टी से आ गया तो अब एब्सोल्यूट टर्म्स की सीरीज कंसीडर करें, यानी साइन और आर के. सो रेशियो ऑफ यू के प्लस वन एंड यू के इज दिस सेम, लिमिट गोज टू जीरो, लेस देन वन. रेशियो टेस्ट फॉर एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस लीड्स टू दैट द the series is absolutely convergent, and absolutely convergent is always convergent. So AST se bhi convergent aur still convergent. Acha DIY jiske saath maine likha hai, isme sirf ek cheez main aapko bataun ki cos k pi, k is equal to 1, it is cos pi, there is minus 1. K is equal to 2, it is cos 2 pi, which is 1. So in fact cos k pi is another way of writing down minus 1 root square k. Baki aap kar liye. Question number 18. Where we have minus 1 root square k ln k upon k. Pehle AST check karte ratio se, uk plus 1 upon uk. So log k plus 1 upon k plus 1 divided by log k upon k. Now in this, one part is k upon k plus 1, one part is log k plus 1 upon. Now this ratio is not easy to handle, so I don't consider this part, and instead I consider difference of consecutive points. Next term minus previous term. और log की प्रॉपर्टी से 1 अपॉन k प्लस 1 जो है वो k प्लस 1 की पावर में चला जाएगा, 1 अपॉन k जो है वो k की पावर में चला जाएगा. log a माइनस log b से ये आ जाएगा. अब भी क्या हम इस पोजीशन में हैं कि ये बता सकें कि डिफरेंस जो है ये पॉजिटिव होगा हमेशा? अगर हमें प्रॉब्लम हो रही है तो फिर क्यों ना हम इसका डेरिवेटिव ले लें ln k अपॉन k का. सो यहाँ पे अगर डिसीजन मेकिंग डिफरेंस है, यहाँ डिफरेंट डिफिकल्ट है, यहाँ पे डिफिकल्ट है, तो डेरिवेटिव वाला जो है लॉग के अपॉन के का डेरिवेटिव, डिनोमिनेटर का स्क्वायर, डिनोमिनेटर एज इट इज इनटू डेरिवेटिव ऑफ न्यूमिनेटर, लॉग के का डेरिवेटिव ऑफ 1 अपॉन के, फिर लॉग के एज इट इज इनटू 1. दिस कैंसिल, 1 माइनस लॉग के अपॉन के स्क्वायर. लॉग ऑफ ई जो है वो 1 होता है. अगर k की वैल्यू 1 लूँ, k की वैल्यू 2 लूँ तो ये नेगेटिव नहीं होगा, बट k की वैल्यू 3 लूँ तो log 3 विल बी ग्रेटर देन 1, सो नेगेटिव आ गया. एंड इट इज डिक्रीजिंग, अल्टीमेटली डिक्रीजिंग आफ्टर 2 टर्म्स. और उसके बाद जनरल टर्म जो है, क्योंकि ये इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी है, हमने जी हेलो
सो जनरल टर्म की लिमिट ले रहे हैं हम लॉग के अपॉन के स्क्वायर, तो लॉग इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी. सो वी अप्लाई डी रूल, सो लॉग के का डेरिवेटिव 1 अपॉन के, के स्क्वायर का डेरिवेटिव 2k, दिस बिकम्स 1 अपॉन 2k स्क्वायर. एज के अप्रोच इन्फिनिटी दिस बिकम्स 0, एंड दैट मीन्स द लिमिट ऑफ द जनरल टर्म इज 0 डिक्रीजिंग, एंड लिमिट ऑफ द जनरल टर्म 0 मीन्स AST यानी एब्सोल्यूट सीरीज टेस्ट के जरिए ये सीरीज कन्वर्जेंट आ गई. सो आई हैव डिस्कस दिस इन डिटेल बिकॉज हमें AST लगाते वक्त ये देखना कि सीरीज इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है. हमारे मुख्तलिफ तरीके हैं, कुछ आसान होते हैं किसी सवाल में, कुछ दूसरे आसान होते हैं. बट डेरिवेटिव टेस्ट अगर आपको डेरिवेटिव लेना आता है एंड देन उसका इंटरप्रिटेशन आता है तो इट्स वन ऑफ द बेस्ट. अच्छा साहब, somebody asking something. Good question. Somebody has just asked this question that you can see in comments. Okay, AST से जब convergent आ गया तो हमें फिर भी दूसरा test लगाना है. The answer is yes. AST से convergent आ गया, लेकिन हमने कहा कि अगर हम एब्सोल्यूट वैल्यूज की वो बनाएं सीरीज, एब्सोल्यूट टर्म्स की सीरीज, और वो डाइवर्जेंट आ जाए, एब्सोल्यूट टर्म्स की सीरीज अगर कन्वर्जेंट है तो सीरीज एब्सोल्यूटली कन्वर्जेंट है, और एब्सोल्यूटली कन्वर्जेंट जो है वो कन्वर्जेंट होती है. लेकिन एब्सोल्यूटली डाइवर्जेंट आ जाए तो हम सीरीज को एब्सोल्यूटली डाइवर्जेंट कहते हैं, लेकिन जो एब्सोल्यूटली डाइवर्जेंट आ रही है वो AST को सेटिस्फाई करके कन्वर्जेंट हो सकती है. अगर AST से तुम्हें कन्वर्जेंट मिल रही है लेकिन एब्सोल्यूट टेस्ट में जाके तुम्हें डाइवर्जेंट मिल रही है तो फिर वो कंडीशनली कन्वर्जेंट कहलाती है. इसलिए आपको अगर AST से कोई सीरीज कन्वर्जेंट मिल रही है तो उसका एब्सोल्यूट डाइवर्जेंस कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस चेक करना जरूरी है. अगर वो एब्सोल्यूटली कन्वर्जेंट है तो फिर कोई मसला नहीं है, इट इज कन्वर्जेंट. AST सफिशियंट था, लेकिन हमें AST सफिशियंट इसलिए नहीं लग रहा कि AST हमें सीरीज के बारे में बता देता है कि कन्वर्जेंट है. लेकिन अगर उसी सीरीज पर एब्सोल्यूट टर्म्स के कोई टेस्ट लगाए जाएं और उससे डाइवर्जेंट आ जाए, कन्वर्जेंट आया तो कोई मसला नहीं, AST को उसने सपोर्ट किया, इट्स एब्सोल्यूटली कन्वर्जेंट. लेकिन अगर AST से कन्वर्जेंट आ गया और एब्सोल्यूट से डाइवर्जेंट आ गया तो इस चीज को डिफरेंशिएट करने के लिए हमें अभी भी टेस्ट करना है एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस का. अगर वो फेल हो गया तो फिर ये कंडीशनली कन्वर्जेंट हुई, AST से कन्वर्जेंट हुई, लेकिन अब हम उसको कंडीशनली कन्वर्जेंट. सो दैट्स व्हाट आई वाज डिस्कसिंग वेयर बहुत सारे सवाल मैंने सॉल्व किए हैं. आई होप कहाँ तक किए हैं, ओह पूरा 21, 22, 23, 24, 26, 27. लुक एट 28, हमने पहले AST लगाया UK+1/UK. काम मैं तेज तेज किया भाई, के की जगह यहाँ K+1 रखूंगा तो TK+2-1 यानी 2K+1, नीचे K+1 होल स्क्वायर, UK+1 को UK से डिवाइड किया, नहीं इसी चीज से डिवाइड किया, K²+1/1. नाउ 3^2K+1 इज 3×3 यानी 2 पावर अलग की, 3^2K-1 और 3^2K-1 डिनोमिनेटर में, तो ये कैंसिल हो गया. वो कैंसिल करने के बाद मैंने 9 तो अलग कर दिया, बाकी ऊपर K²+1 है,
और नीचे के प्लस वन होल स्क्वायर, ये गलत लिखा हुआ है। लेट मी सी आई कैन आई एरेज दिस और नॉट। नो आई आई एम नॉट एबल टू एरेज, इट इज नॉट हियर, इट इज हियर। Now why I am saying that it is greater than one? I am saying this to be, and I am considering this k square plus 1 upon k square plus 2k plus 1. Now plus 1, you may read. अब आप देखिए कि ये पार्ट k स्क्वायर प्लस वन डिनोमिनेटर में मौजूद है, ओके, बट देयर इज समथिंग मोर इन्वॉल्व इन द डिनोमिनेटर विच इज 2k प्लस वन। ये दोनों तो आपस में बराबर हैं, मगर इसकी वजह से डिनोमिनेटर बड़ा है। जब डिनोमिनेटर बड़ा है तो इट हैज टू बी लेस देन वन, इजंट इट? लेकिन मैंने यहाँ ग्रेटर देन वन लिखा है, उसके साथ नौ लगा हुआ है, यानी नाइन इज मल्टीप्लाइड टू दिस होल। एंड देन इंस्टेड ऑफ जस्ट कंसीडरिंग दिस पार्ट, आई कंसीडर द होल पार्ट फॉर विच इट इज बेटर टू टेक द लिमिट। के स्क्वायर ऊपर से कॉमन निकला तो वन प्लस वन अपॉन के स्क्वायर डिवाइडेड बाई, नीचे से भी के स्क्वायर कॉमन निकाल लें तो वन प्लस टू अपॉन के प्लस टू अपॉन के स्क्वायर। अब जो चीज नाइन से मल्टीप्लाई हो रही है, वेन के इज वेरी वेरी लार्ज, ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, ये जीरो होगा, ये नंबर वन होगा। दिस होल नंबर इज लेस देन वन, बट अल्टीमेटली ये नंबर बड़ा होते होते वन हो जाएगा। अब जो मैं लिमिट निकालूंगा तो ये लिमिट जो है ये, या फॉर वेरी लार्ज के इट्स नाइन, विच इज यू कैन कैलकुलेट के इट इज ग्रेटर देन वन फॉर ईच के, और आप दो चार वैल्यूज कैलकुलेट करके देख लीजिए। सो दिस इज दैट इज वाई वी आई हैव टेकन इट इंक्रीजिंग। सो इंक्रीजिंग की वजह से ए एस टी फेल हो गया। एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस केस, फिर भी हम एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस केस कंसिडर कर रहे हैं और देख रहे हैं कि इसकी लिमिट नाइन आ रही है, विच इज ग्रेटर देन वन, सो एब्सोल्यूटली डाइवर्ज। विद दिस आई क्लोज डिस्कशन ऑन इन्फिनिट सीरीज एंड द इश्यूज रिलेटेड टू इन्फिनिट सीरीज एंड मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक। Can you see the page with the heading Taylor and McLaren polynomial? Can you see this? Yes, sir. Yes, sir. As a topic, this is the last topic of this chapter, and whether it, I'll just start it today. I'll finish it in the next lecture. And जब मैं इसको finish करूँ, इसके correspondingly दो exercises हैं। उन exercises में भी कुछ selected questions जो हैं वो must do होंगे। And up to that is the syllabus of the midterm। हमने 12 तारीख रखी है midterm के लिए, तो बीच में हमें अगले week की दो classes मिलेंगी कम से कम, और तीन भी हो सकती हैं अगर मुझे एक class की deficiency चल रही है मेरे पास। तो एक तो मैंने संडे को ली थी, एक हो सकता है अगर तबीयत सही हुई तो संडे को फिर ले लूँगा, अगर नहीं तो कोई बात नहीं, अगले वीक की दो क्लासें काफ़ी होंगी, आज के बकिया टाइम और अगले वीक की दो क्लासें। वी डेवलप द आइडिया ऑफ टेलर एंड मैक्लॉरिन
polynomial using the general concept of polynomial. Now we read this notation, capital P sub k x as polynomial in the unknown x of degree k. और इसका मतलब होता है constant plus another constant into x plus another constant into x square plus another constant into x cube up to a constant corresponding to this number into x power k. So ये जो subscript है ये largest degree term in x को indicate करता polynomials आप मुख्तलिफ स्टेजेस पे अलजबरा स्कूल अलजबरा से लेके अब तक पढ़ते चले आ रहे हैं. हमने देखना ये है कि अगर हमारे पास एक फंक्शन ऐसा है जिसका जिसकी वैल्यू इस पॉलीनोमियल के वैल्यू के बराबर हो फॉर अ पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स इज इक्वल टू एक्स नॉट पे इस पॉलीनोमियल की वैल्यू और हमारे सपोज्ड फंक्शन का, क्या कौन सा फंक्शन है वी डोंट नो, जनरलाइज्ड फंक्शन. हाँ उस फंक्शन पे कंडीशन लगाई हुई है कि इट्स डिफरेंशिएबल अप टू nth ऑर्डर और kth ऑर्डर एज पर दिस नोटेशन. न सिर्फ फंक्शन की वैल्यू एट एक्स नॉट इज इक्वल टू द पॉलीनोमियल वैल्यू बट फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव हैज वैल्यू सेम एज द वैल्यू ऑफ द डेरिवेटिव ऑफ दिस पॉलीनोमियल, सेकंड डेरिवेटिव भी मैच कर रहे हैं, थर्ड भी मैच कर रहे हैं, फोर्थ भी मैच कर रहे हैं एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो इस कंडीशन में इस पॉलीनोमियल और इस फंक्शन के दरमियान एक रिलेशन हम डेवलप कर रहे हैं. सबसे पहले तो हमने काम आसान करने के लिए ये क्या कर दिया कि एक्स नॉट जो है जिस पे हम फंक्शन की वैल्यू या पॉलीनोमियल की वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं उसको सेलेक्ट कर लिया जीरो फॉर अ सिंपलर ट्रीटमेंट ऑफ व्हाट वी आर स्टडिंग. सो जो फंक्शन है उसकी जीरो पे कोई वैल्यू होगी मगर इफ यू लुक एट द पॉलीनोमियल, अगर एक्स की वैल्यू तुम जीरो रख दो पॉलीनोमियल में तो क्या बचेगा, सारी टर्म जीरो हो जाएंगी सिवाय ए नॉट. सो पॉलीनोमियल की वैल्यू एट एक्स इक्वल टू जीरो इज ओनली ए नॉट और वैल्यू ऑफ द पॉलीनोमियल और वैल्यू ऑफ द फंक्शन आर सेम सो ए नॉट इज एफ नॉट. सो इन अ वे दिस इज द फर्स्ट ऑफ द रिजल्ट्स दैट वी हैव इस पॉलीनोमियल में. अगर ये सिचुएशन है कि एक फंक्शन और पॉलीनोमियल फंक्शन वैल्यू और डेरिवेटिव वैल्यूज ऑल मैच एट अ पर्टिकुलर पॉइंट जो कि हमने चूज कर लिया जीरो, तो अब इन कोफिशिएंट्स ए नॉट ए वन ए टू ए थ्री की वैल्यूज निकलेंगी इन टर्म्स ऑफ द फंक्शन एफ एंड वी स्टिल डोंट नो व्हाट इज एफ. ये एक डेरिवेशन हो जाएगी. अच्छा साहब अगर मैं पॉलीनोमियल का डेरिवेटिव निकालूं तो ये कांस्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा, ए नॉट गायब हो गया डिस्कशन. द सेकंड टर्म इज ए वन इन टू एक्स, इसका डेरिवेटिव लिया तो ए वन बचा, ए टू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव लिया तो टू ए टू एक्स, ए थ्री एक्स क्यूब का डेरिवेटिव लिया तो थ्री ए थ्री एक्स स्क्वायर एंड सो ऑन. लास्ट टर्म ए के इन टू एक्स इज पावर के, ए के इज कॉन्स्टेंट सो एक्स पावर के का डेरिवेटिव के इन टू एक्स पावर के माइनस वन. अब इस डेरिवेटिव में एक्स की जगह थ्रू आउट जीरो रख दो, एक्स पहली टर्म के अलावा सब जगह मौजूद है, इसका मतलब है बाकी सारी टर्म जीरो हो जाएंगी, सिर्फ फर्स्ट टर्म बचेगी. इसका मतलब है डेरिवेटिव ऑफ द पॉलीनोमियल, फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ द पॉलीनोमियल वैल्यू इज ए वन एंड द डेरिवेटिव वैल्यू ऑफ पॉलीनोमियल मैचेस विद द फंक्शंस डेरिवेटिव वैल्यू, सो ए वन इज एफ डेरिवेटिव ऑफ वन एट जीरो. ये हमारा सेकेंड रिजल्ट है. इनफैक्ट फर्स्ट पॉलीनोमियल की वैल्यू निकाल ली, अब दूसरे पॉलीनोमियल की वैल्यू निकाल ली. देन वी वेंट ऑन टू राइट डाउन द सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ द पॉलीनोमियल, इस लाइन का डेरिवेटिव. सो इसका डेरिवेटिव लेंगे तो ए वन कॉन्स्टेंट जीरो, टू ए टू एक्स, दैट मीन्स एक्स का डेरिवेटिव वन, टू ए टू बचा, थ्री ए थ्री कॉन्स्टेंट,
x square का डेरिवेटिव 3 into 2 a 3 x, 4 a 4 constant x power 4 का डेरिवेटिव, सॉरी दिस इज नॉट x power 4 क्योंकि डेरिवेटिव लेते लेते x power 4 की टर्म है उसका डेरिवेटिव x power 3 आ जाएगा, तो x power 3 का डेरिवेटिव 3x square, लास्ट टर्म का डेरिवेटिव x power k minus 1, तो k into k minus 1 और यहाँ मैं एक k लिखना भूल गया। ना ये जो सेकंड रिजल्ट आया रादर द थर्ड रिजल्ट, फर्स्ट फंक्शन एंड पॉलीनोमियल वैल्यू था, सेकंड फंक्शन का डेरिवेटिव एंड पॉलीनोमियल का डेरिवेटिव, थर्ड पॉलीनोमियल का डेरिवेटिव एंड फंक्शन का डेरिवेटिव, पॉलीनोमियल के डेरिवेटिव में एक्स की वैल्यू जीरो रखी तो ए वन बचा, सेकंड डेरिवेटिव में एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे सारी टर्म जीरो हो जाएंगी सिवाय पहली के टू ए टू इज इक्वल टू दिस, जिसको मैंने लिखा है ए टू इज इक्वल टू वन अपॉन टू फैक्टोरियल इंटू सेकेंड डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन एट जीरो। क्यों लिखा है फैक्टोरियल, इसके लिए तीसरी टर्म पर गौर करें, जब मैं इस सेकेंड डेरिवेटिव का डेरिवेटिव लूंगा व्हाट विल हैपन, टू ए कॉन्स्टेंट टर्म है जीरो हो गया, एक्स का डेरिवेटिव वन थ्री इंटू टू इंटू वन ए थ्री, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x square, so 4 into 3 into 2, which is 4 factorial, a 4, x, and आने वाली बाकी सारी टर्म में x होगा, so in third derivative, if we replace x by 0, so second and all other terms are 0, except for the first term, which is 3 factorial into a 3, and derivative value, and derivative, polynomial value, and the derivative polynomial values, मैच विद द फंक्शन वैल्यूज एंड द फंक्शन डेरिवेटिव वैल्यूज, सो द थर्ड डेरिवेटिव में भी ये इक्वेशन बरकरार रहेगी, सो दैट द वैल्यू ऑफ ए थ्री इज ऑब्टेन टू बी वन अपॉन थ्री फैक्टोरियल एफ। अब हम डेरिवेटिव लेने का सिलसिला जो है वो रोक के इन जो नतज निकले हमारे पास, फर्स्ट रिजल्ट गिव्स द वैल्यू ऑफ ए नॉट फ्रॉम दिस पॉलीनोमियल under the condition that the polynomial and the function have same value at a particular point, not only the polynomial and the function, but derivatives of the polynomial and the derivatives of the function match at a particular value of x, which we have chosen to be zero, which gives the value of a naught to be f naught, value of a1 to be derivative at f naught, value of a2 is 1 upon 2 factorial second derivative at a naught is 0, and now we have obtained a value of 3. A3 is 1 upon 3 factorial third derivative at 0. Agar main ye kaam karta chala jaun to a4 1 upon 4 factorial f fourth derivative 0 aur aakhri jo derivative aayega k degree polynomial, अरे अगर इसका मैं kth डेरिवेटिव क्या होगा, मैं सिर्फ एक चीज बता रहा हूँ आपको, x पावर 5 इसके डेरिवेटिव लिखना शुरू करें, 5x पावर 4, 5 इंटू 4 x पावर 3, 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू x पावर 2, 5 into 4 into 3 into 2 into x, 5 into 4 into 3 into 2 into 1, x खत्म हो गया, अब जो डेरिवेटिव लोगे तो जीरो आएगा, सो kth डिग्री पॉलीनोमियल का डेरिवेटिव लोगे kth डेरिवेटिव तो वो k फैक्टोरियल आएगा, दिस इज 5 फैक्टोरियल, x पावर 5 का कौन सा डेरिवेटिव, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा डेरिवेटिव 5 फैक्टोरियल आएगा, छठा डेरिवेटिव 0 हो जाएगा, चुनाचे हमारे जनरल पॉलीनोमियल का जो डेरिवेटिव यानी जिसकी डिग्री k है एट मोस्ट, तो उसका kth डेरिवेटिव जो है वो k फैक्टोरियल आ जाएगा, उसके बाद आने वाले सारे 0 हो जाएंगे, जिससे k
coefficient of last term ak is 1 upon k factorial k derivative of the function. अब हमने कहा कि भाई इसका मतलब ये है कि जो पॉलीनोमियल है उस पॉलीनोमियल में हम ए नॉट की जगह एफ नॉट लिख सकते हैं, ए वन की जगह फर्स्ट डेरिवेटिव एट जीरो लिख सकते हैं फंक्शन का, ए टू की जगह सेकंड डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन एट जीरो लिख सकते हैं, जिसकी वजह से ये पॉलीनोमियल की शक्ल जो है इट बिकम्स अ फॉर्मूला इन टर्म्स ऑफ डेरिवेटिव्स ऑफ ए फंक्शन एट जीरो ऑफ अप टू ऑर्डर के. नाउ दिस इज एन अप्रोक्सीमेशन टेक्निक फॉर एनी फंक्शन हुज डेरिवेटिव्स अप टू ऑर्डर के कैन बी इवैल्यूएटेड. नाउ वी नो मेनी फंक्शंस व्हिच वी आल्सो फाइंड ऑन द टॉप ऑफ आवर कैलकुलेटर लाइक ln x, e power x, sine x, sine inverse x, blah blah blah. So we are so used to with that calculator keypad ke hum mathematics ke bahut sare kaam karte hue are bhai sine of 37.4 nikalna kala kat button dabaya nikal aaya. wahan tak pahunchne mein technology ko मैथमेटिक्स की डेवलपमेंट के बहुत से मरहलों से गुजरना पड़ा. टू अराइव एट दिस स्टेज वेयर यू जस्ट प्रेस साइन ब्रैकेट 34.7 ब्रैकेट क्लोज इक्वल टू एंड योर कैलकुलेटर लाइक जीनी ऑफ द बॉटल गिव्स यू द वैल्यू ऑफ साइन 34.7. बट वंस देयर वर नो कैलकुलेटर्स, नो कैलकुलेटिंग मशीन्स, एंड वी the mathematicians and the users of mathematics or at there was a time physicists not users of mathematics, they were as good mathematicians as mathematicians. So unko ye sab cheeze chahiye hoti thi, uske liye sara mathematics develop hua. Differential calculus jo hai wo un functions ke liye develop hua jo zyadatar aapki कैलकुलेटर की कीपैड पे मौजूद. अब इतना पुराना नहीं हूं मैं. Someone is saying आपके टाइम पर कैलकुलेटर था. यस, आज आपका जो कैलकुलेटर है उसमें जो डिस्प्ले है वो एलईडी टाइप का है. हमने जब यूनिवर्सिटी में कदम रखा तो जो डिस्प्ले था कैलकुलेटर का वो ट्यूब वाला था, मगर अंदर सर्किटरी और एल्गोरिथम्स यही सब थे जो आज. आई स्टेप्ड इनटू यूनिवर्सिटी इन 1976. सो 1976 कैलकुलेटर्स, साइंटिफिक almost with the same capability that we have now, but late 70s and 80s programmable calculators bhi aane shuru ho gaye the. aur aaj ke calculators jo hain unme to bahut sari facilities hain like graphing hai. but in my school days I did my matric in 1973. तब तक हमारे हाथ में कैलकुलेटर नहीं आया और सारा काम जो है वो हम लॉग टेबल्स के जरिए करते हैं. उस पर कभी बात करेंगे. फिलहाल मैं ये बात कर रहा हूँ कि जो मशीन आज आपके हाथ में कैलकुलेटर के नाम से, कंप्यूटर के नाम से है, जो आपके लिए बहुत आईआईबी वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1954 बट आई वाज नॉट अ स्टूडेंट ऑफ आईबीए. आई गॉट इनटू कराची यूनिवर्सिटी मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट. आई वॉज नेवर इंटरेस्टेड इन आई बी और बिजनेस. बल्कि मुझे एक दिलचस्प बात याद आई. मेरे एक उस्ताद जो आई बी ए में विजिटिंग के तौर पर पढ़ाते थे, जब मैं टीचर हो गया मैथमेटिक्स में कराची यूनिवर्सिटी,
तो मुख्तलिफ बातें हो रही थी बिजनेस एजुकेशन के बारे में, खासकर कि उसमें क्या मैथमेटिक्स पढ़ाया जाता है। तो खैर उन्होंने जिक्र किया कि भाई ये बिजनेस मैथ्स में ये चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, और कैलकुलस भी पढ़ाना शुरू कर दिया था उस वक्त आई वी वालों ने। लेकिन उनका एक जुमला ये था, अरे बिजनेस एजुकेशन भी कोई एजुकेशन है? एंड आई नेवर न्यू टू वेरीफाई वेदर दिस स्टेटमेंट वॉज करेक्ट और नॉट, लेकिन जिस तरह आज मैं फेसबुक खोलूँ, मैं ट्विटर खोलूँ, ट्विटर को तो मैंने फिर से इंस्टॉल कर दिया, अनइंस्टॉल कर दिया, इंस्टाग्राम अनइंस्टॉल कर दिया, कोई चीज़ खोलूँ, देर आर ऑलवेज थिंग्स। इंटरनेट से पैसे कैसे कमाएं? यूट्यूब को, बस इतना सा 100 रुपये का खर्चा करें, उसके बाद घर बैठ के आराम से 1000 रुपये का। नाउ आई डोंट नो व्हाट द हेल हैज हैपनिंग टू द वर्ल्ड। ओके, इट वाज टू स्टार्ट विद, मैं इस चीज में था कि भाई कोविड की वजह से लोग जॉबलेस हुए हैं। ओह, एजाज साहब पूछ रहे हैं मुझसे कि मैंने कहा कभी, आई ट्राई टू एक्सप्लोर कि ये क्या है। हमारे एक दोस्त हैं डॉक्टर रिशानुर हसन उस्मानी साहब, वो अमेरिका से बड़े ख़राब हालात में वापस लौट रहे थे पीएचडी कंप्यूटर साइंस के, जहाँ पहुँचे तो उनको कोई मतलब की जॉब नहीं मिली, रोटी खाने के लाले पड़ गए, बाल बच्चे दार थे। सो ही स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग एंड नाउ ही इज एक्सपर्ट, और रोज़ उसकी लगी हुई होती है, आज मैं फलाने उससे इतना कमाया, फलाने उससे इतना कमाया। मैं उसको दिल चाहते कहूँ तो भैया मत बताओ पूरी दुनिया को कि तुमने कितना कमाया। सीएस नहीं, सीएस नहीं छोड़ते, तो बात पूरी तुम समझे नहीं। देखो बात सुनो, जितना मेरा इल्म है थोड़ा बहुत रियाज मैथमेटिक्स के अलावा, या कुछ थोड़ी बहुत कंप्यूटर साइंस जानता हूँ मैं उसके अलावा, या फिजिक्स थोड़ी बहुत जानता हूँ, या ज़िंदगी के बारे में जो कुछ इल्म है, या जो तेरे में कुछ मज़ा आया, कि रिस्क हलाल कमाना कम से कम मेरे दीन के हिसाब से, सुहेब सर कैलकुलस का कुछ काम ही है या आगे, इसका जवाब मैं फिर किसी वक्त दूंगा। मैं ये कह रहा था कि कम से कम मेरे स्कूल ऑफ थॉट है, कह लो कि आइडियोलॉजिकली जो मेरा झुकाव है, वहाँ मर्द उस पर रिश्ते हलाल कमाना फर्ज है, तो कमाना तो है, ज़रूरत पड़ने पे औरत पे फ़र्ज नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पे उस पर भी कोई पाबंदी नहीं है। तो कमाना ऐसे कोई बुरी बात नहीं है, मगर कोविड के बाद शुरू में अंदाज़ा ये हो रहा था कि लोग जॉबलेस हुए हैं, तो हमारे जहाँ से हम 14 साल लेते हैं, तो वहाँ पे हमने अभी पिछले दो हफ्ता पहले एक दुकान देखी छोटी सी टी शर्ट्स कि मैं गर्मियों में हल्की फुल्की टी शर्ट्स पहनता हूँ, तो चला गया वहाँ एक एक टी शर्ट ले ली, दे के वापस आया तो हम ग्रॉसरी ले रहे थे, दालें चावल तेल वगैरह, तो उन साहब ने बताया कि ये हमारे रिश्तेदार हैं और कोविड में इनका कारोबार तबाह हो गया, ये तो हमने उनको यहीं पर दुकान डाल दी कि आप यहीं बैठे रहें, और हमारे जानने वाले अक्सर हम भेज देते हैं। अब है ऐसी सूरत है, परेशानी की बात है, लेकिन अब ऐसी परेशानी भी नहीं कि आप हर एक को अजीज जुनैद क्या कह दिया भाई तुमने, क्विज अब क्या लूँ यार, क्विज सही बात है, जो है मेरा भी मूड खराब हो गया। सो बातें टर्मिनेट, एंड जो थोड़ा बहुत मटेरियल मैंने आज डिस्कस करना था उसको मैं कंप्लीट कर लूँ। सो इन द पॉलीनोमियल जब हमने ए नॉट
a1, a2, a3, ak की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ डेरिवेटिव्स ऑफ फंक्शन निकाल लें तो पॉलीनोमियल में वो रख दें और हमने कहा कि दिस अप्रोक्सीमेट्स द फंक्शन एफ विच इज नॉट नोन. यस वी कॉल इट मैकलॉरिन पॉलीनोमियल व्हेन डेरिवेटिव्स आर ऑल इवैल्यूएटेड, फंक्शन वैल्यू एंड डेरिवेटिव वैल्यूज आर ऑल इवैल्यूएटेड एट x इक्वल जीरो और x नॉट इक्वल जीरो. ये kth डिग्री अप्रोक्सीमेशन है फंक्शन एफ की और आप लोग जो है वो लीनियर अप्रोक्सीमेशन पढ़ चुके हैं कैल्वन में एंड दैट वाज एफ एक्स इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू एफ जीरो प्लस एक्स टाइम्स फर्स्ट डेरिवेटिव एट जीरो या एक्स नॉट प्लस एक्स टाइम्स फर्स्ट डेरिवेटिव एट एक्स नॉट. क्योंकि अगर मैं इस टेलर पॉलीनोमियल को यहाँ टर्मिनेट कर दूँ तो ये लीनियर अप्रोक्सीमेशन आ जाती है, यहाँ टर्मिनेट कर दूँ तो क्वाड्रेटिक अप्रोक्सीमेशन आ जाती है, यहाँ टर्मिनेट कर दूँ तो क्यूबिक अप्रोक्सीमेशन आ जाती है. दिस ओवरऑल इज kth डिग्री अप्रोक्सीमेशन. सो दिस इज अ टूल फॉर फाइंडिंग आउट अप्रोक्सीमेट वैल्यूज. आपका कैलकुलेटर या आपका जो कंप्यूटर जो देता है वैल्यू वो इसी पॉलीनोमियल की बुनियाद पे देता है, उसके अंदर प्रोग्राम है बेस्ड ऑन दिस. आई होप कंप्यूटर साइंस के जो स्टूडेंट बैठे हुए हैं उनके जहन में फंक्शन अगर हार्ड कोड किया हुआ हो और उनको कहा जाए कि x इज इक्वल टू 3.75 पर इस फंक्शन की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकालो तो जो भी फंक्शन है उसके लिए वो ये एक लूप बनेगा जिसमें एक सम कैलकुलेट होगा, सम ऑफ व्हाट एक्स वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय द डेरिवेटिव वैल्यू एटसेट्रा. सो भाई फर्ज तो सिर्फ हलाल ही है, बाकी हराम जो है वो फर्ज तो नहीं है, मेरे नज़दीक को गुनाह है. एनीवे लेट अस सी व्हाट वी हैव डन बाय सिंप्लीफाइंग द इश्यू रिप्लेसिंग एक्स नॉट बाय जीरो. अगर एक्स नॉट ही रखते तो ये सारी वैल्यूज जो हैं फंक्शन की हों डेरिवेटिव की हों ये सब जीरो के बजाय एक्स नॉट पर आती, और अगर एक्स नॉट पर आती तो फिर ये जो है बनता एक्स नॉट प्लस एफ प्राइम एक्स नॉट इंटू एक्स माइनस एक्स नॉट एफ डबल प्राइम एक्स नॉट अपॉन टू फैक्टोरियल इंटू एक्स माइनस एक्स नॉट होल स्क्वायर. जिस तरह हमने ये प्रूफ किया है अभी और ये डेवलप किया है इसी तरह हम ये भी डेवलप कर सकते हैं, मगर आई हैव लेफ्ट दिस इफ एनीबॉडी डज इट उसकी मर्जी. This is a kth degree Maclaurin polynomial, whereas this one is kth degree Taylor or nth degree Taylor polynomial about x is equal to x naught. अभी जैसे मैंने आपसे कहा कि जो function और polynomial है, polynomial किसको कह रहे हैं हम, this part is polynomial up to here, this is the polynomial. इसमें और फंक्शन में थोड़ा सा डिफरेंस है फंक्शन की वैल्यू में, सो दैट डिफरेंस इज नोन एज रिमाइंडर आफ्टर एन टर्म. और मैथमेटिक्स मैथमेटिकल टूल कैन डेवलप द शेप ऑफ रिमाइंडर आफ्टर एन टर्म. अगर एन टर्म ये है तो अगली टर्म जो है वो किस तरह से लिखी जाएगी उसकी एक रफ शक्ल ये है. और हम कहते हैं कि फंक्शन इज पॉलीनोमियल प्लस द रिमाइंडर आफ्टर एन टर्म. तो ये पॉलीनोमियल समेशन के फॉर्म में आया, और सॉरी ये तो पॉलीनोमियल इन द फॉर्म ऑफ समेशन था. तो फंक्शन इज पॉलीनोमियल प्लस रिमाइंडर सो एट टाइम्स दिस रिमाइंडर इज ऑफ सम यूज and some more effort is made कि remainder की largest possible values कितनी हो सकती हैं, but
मैं इनकी बात ये चीज़ें जो हैं ये रफली इस्तेमाल करूँगा. फॉर द रेस्ट ऑफ द फ्यू मिनट्स दैट आई हैव मैं ज़रा क्विकली चाहता हूँ कि दो तीन अच्छी सी चीज़ें आपसे डिस्कस कर दूँ. यू पीपल मस्ट नो दैट e raised to power x is equal to 1 plus x square upon 2 factorial, x cube upon 3 factorial, x power 4 upon 4 factorial, and so on. The general term, x power n upon n factorial. We can develop this as a McLaren's Fermat. We may have seen this expansion for sine x, x minus x cube upon 3 factorial plus x power 5 upon 5 factorial minus x power 6 upon 6 factorial plus minus 1 raised to power n x power 2 n minus 1. This should be n plus 1, because पहले टर्म जो है वो पॉजिटिव है, डिवाइडेड बाई 2n minus 1 factorial. अभी कुछ देर पहले एक सवाल आया था सर, कैलकुलस आगे जाके काम आएगा. स्टार ट्रैक सीरीज याद आ रही थी मुझे, तो मैंने कहा था फिर किसी वक्त बात करूँगा. हमारे सारी मशीनें जो हमें साइन कॉस ब्लाबला कैलकुलेट करके देती हैं, वो इन सब पे बेस्ड प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर फीडेड, जो ये कैलकुलेशन हमें करके देते हैं. एंड इन मोस्ट ऑफ दी साइंटिफिक प्रोग्राम्स, साइंटिफिक कोड्स रिटन मोस्टली इन, एक ज़माना था फोर्ट्रान में लिखे जाते थे, आज सारे कोड्स जो हैं वो लिखे जाते हैं उसमें सी और उसकी जो भी एडवांस शक्लें मौजूद हैं. आज x power 2n divided by 2n factorial. इस तरह के कई expansions हैं, they can all be developed using McLaren expansion. अभी तो मैं सिर्फ quickly आपसे पहला वाला कैसे develop होता है ये share कर रहा हूँ. So fx is equal to e raised power x. So what is f of 0? E raised power 0. That is 1. What's the derivative? E power x. So what's the derivative at 0? E power 0 is 1. What's the second derivative? E power x. What's the second derivative at 0? Since every order derivative is e power x, I say that nth order derivative is e power x, and the value of the nth order derivative at 0 is equal to 1. Now, the McLaren polynomial we developed was fx is equal to f of 0 plus x times f first derivative at 0 plus x square upon 2 factorial f second derivative at 0 plus so on x power n upon n factorial nth derivative at 0. Now this was the formula we developed here in this box, and we are putting it to use to obtain an expansion for e power x. So this function is replaced by e power x. F of 0 is 1 plus x times f prime at 0, first derivative at 0 is 1, plus x square upon 2 factorial,
second derivative, and it's again 1 plus x cube upon 3 factorial into 1, so on, so x power n upon n factorial into 1. Now, this I have written as nth degree polynomial. अगर मैं लीनियर अप्रॉक्सीमेशन चाहूँ तो e पावर x इज ओनली 1 प्लस x. अगर मैं क्वाड्रेटिक अप्रॉक्सीमेशन चाहूँ यानी सेकेंड डिग्री देन e पावर x इज इक्वल टू 1 प्लस x प्लस. अगर मैं क्यूबिक चाहूँ अप्रॉक्सीमेशन तो मेरी किसी मशीन में ये सलाहियत नहीं है आई डोंट हैव अ मशीन विच कैन इवेल्युएट इन्फिनिट पॉलीनोमियल. इन्फिनिट पॉलीनोमियल का मतलब है e पावर x इज इक्वल टू, मैं अगर समेशन का फॉर्मूला इस्तेमाल करके लिखूं इसको तो n इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी एंड x पावर n अपॉन n फैक्टोरियल. दिस इज एक्सपोनेंशियल फंक्शन एग्जैक्टली इक्वल टू दिस बट आई कैन नॉट, नन ऑफ माई मशीन कैन परफॉर्म इन्फिनिट नंबर ऑफ कैलकुलेशन. सो आई हैव टू ट्रंकेट इट समवेयर. So I, when I truncate it, I say that this is only approximately equal to n is equal to 1 to some number k x raised to power n upon n factorial. K is a positive integer, finite integer. Infinitely nahi ja sakta. So we talk about linear approximation, quadratic approximation, cubic, fourth degree, fifth degree. So our exercises, they start with this, and we check it. That we see in the calculator, that the calculator e power 2.2 what tells us. And we see that its linear approximation is 1 plus x. This is 3.2. And e power 2.2, calculator button dabake dekh lo, see what is coming. What different is coming? लेकिन अगर 1 प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन 2 फैक्टोरियल निकालोगे तो दैट विल बी अ बेटर अप्रॉक्सीमेशन. हाँ भाई, किसी ने निकाला ई पावर 2.2 क्या है कैलकुलेटर में? चलो फिर विल टॉक अबाउट दिस मोर. मैं इसको सेव कर लेता हूँ और शेयर भी कर दूंगा. And we will continue talking about the exercises 9.7 and 9.8 when I discuss karni hai. That's all about this chapter, and this is all about the course of any jab hum ye chapter complete kar lenge 9.7 9.8, so that will be our end of midterm course. So I stop.